हेलो दोस्तों, वेलकम है मेरे वीडियो में। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको अगर 12 या 15 हज़ार के अंदर पीसी बिल्ड करना है और बेस्ट पीसी चाहिए वो गेमिंग, मीडियम नहीं, कम से कम काफ़ी अच्छे गेमिंग आप कर सकते हो। उसमें पबजी पीसी लाइट आप मीडियम सेटिंग में 60 FPS तक काफ़ी अच्छे से चला सकते हो। बाकी आज के जितने भी गेम है आप मीडियम सेटिंग्स में चला ही सकते हो। तो मैं आपको इसके बारे में स्पेसिफिकेशन बता दूंगा कि किसके लिए क्या क्या चाहिए। तो आपको मैं जो पहला है रैम, तो आपको इसके लिए 4 GB रैम चाहिए DDR3। और आपको मैंने इंक्लूडेड i3 इंटेल कोर i3 सेकंड जनरेशन प्रोसेसर और गीगाबाइट का मदरबोर्ड। ये H61M करके मदरबोर्ड है। ये तीनों का प्राइस कॉस्ट पड़ता है कुछ तकरीबन 9,000 के लगभग। और फिर पावर बैंक और केस का आप लगा लो तो आप सस्ता सा केस ले सकते हो, 250 या 300 रुपये का या 600 रुपये का, तो वो इंक्लूडेड। और आपको इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 450 वाट का एनर्जी चाहिए, तो इसके हिसाब से आपको पड़ जाएगा कुछ हद तक 1200 या 1500 के लगभग ये पड़ जाएगा। ठीक है, तो आपको अब रैम हो गई। हार्ड डिस्क चाहिए। हार्ड डिस्क आप 3000 रुपये की ले सकते हो, पर वो काफ़ी महंगी हो जाएगी। तो आप इसके लिए 500 GB की हार्ड डिस्क कर लो, तो उसके लिए कॉस्ट पड़ जाएगी आपको कम से कम 1200-1500 के लगभग। और फिर जो आपका मेन चीज़ बचता है वो है ग्राफिक कार्ड आपको गेमिंग करना है तो मेरे ख्याल से GT 710 DDR3 रैम वाला जो वेरिएंट है वो 3500। तो मैं आप लोकल शॉप से बार्गेन करके आप 3000 तक कर सकते हो कंफर्म। तो इस हिसाब से आपका 15,000 का पीसी बिल्ड हो जाता है। एंड फ्रेंड्स, आपको अगर मैं रियल बात बताऊँ, आपको इसमें SSD की वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप विंडोज़ 7 में चलाओ तो सबसे बेहतर, क्योंकि ये सब चीज़ों के लिए स्पेसिफिकेशन जिस हिसाब से मेरे ख्याल से विंडो 7 बेस्ट है, क्योंकि विंडो 10 अपर लेवल का है। तो मेरे हिसाब से इसमें ये चीज़ बेस्ट है। और आपको गेमिंग के लिए कम से कम 60 FPS पबजी पीसी लाइट और पबजी मोबाइल भी चला सकता है काफ़ी अच्छे तरीके से। तो फ्रेंड्स, मेरे हिसाब से ये सबसे बेस्ट पीसी बिल्ड है अंडर 15,000। एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। एंड मेरे वीडियो में अगर आप नए हो लाइक भी कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। थैंक यू फ्रेंड्स, हैव अ नाइस डे।